वेलकम टू इंडेप चैनल। दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इंडेप चैनल पर। और आप में से ऐसे भी लोग जिन्हें मेरी आवाज़ सुनने में परेशानी हो रही है, वो अपनी स्क्रीन के अपर राइट हैंड साइड पर एक सीसी का बटन होगा, उसे ऑन कर लीजिए ताकि वीडियो के सबटाइटल्स हिंदी में जो हैं वो ऑन हो जाएं और मैं आपको जो भी बताना चाहता हूं वो आपको समझने में आसानी हो। देखिए दोस्तों, वैसे तो मैं इस प्रोडक्ट के बारे में आपको पहले ही बता देता, लेकिन क्योंकि मैं रिसर्च कर रहा था और अब मुझे खुद लगता है कि बाकी चीज़ों के बारे में बताने से पहले मुझे आपको इस चीज़ के बारे में पहले ही बता देना चाहिए था, क्योंकि ये इतना इम्पॉर्टेंट है और इसके इतने सारे बेनिफिट हैं कि अगर कोई व्यक्ति इसे लेता है तो ये ना केवल इसकी इंटरनल बॉडी पर, इंटरनल ऑर्गन्स पर, हर एक कोशिका पर, बल्कि जो इसके जादुई प्रभाव है वो आपको आपकी बॉडी की आउटसाइड पर, आपके चेहरे पर, आपकी ओवरऑल हेल्थ पर, आपकी आंखों पर, आपके मूड पर, आपकी एनर्जी लेवल पर, यानी कि सभी जगह इसके जो पॉजिटिव इफेक्ट है वो आपको दिखाई देते हैं। और इसलिए मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मुझे इसके बारे में आपको पहले ही जानकारी दे देनी चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, मैं अब आपको इसकी पूरी जानकारी देता हूँ। दोस्तों, हमारी बॉडी में एक अमीनो एसिड होता है जिसे कि एल-सिस्टीन कहा जाता है, और जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ उसे कहा जाता है नैक, यानी कि एन एसिटाइल सिस्टीन। और ये जो प्रोडक्ट है ये हमारी बॉडी के जो एल-सिस्टीन है, जो कि प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, उसका एक डेरिवेटिव है। इसे एक लैब में बनाया जाता है, प्रयोगशालाओं में। और हमें, यानी कि हम सभी को, चाहे स्वस्थ व्यक्ति हो चाहे वो अनहेल्दी हो, हम सभी को इसे ज़रूर लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, हम नेक के बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। ये क्या है, कैसे काम करता है, इसके हेल्थ बेनिफिट क्या है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं और किन लोगों को इसे लेते समय बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, एन-एसिटाइलसिस्टीन यानी कि नेक हमारी बॉडी की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अमीनो एसिड जिसे कि एल-सिस्टीन कहा जाता है, उसका एक सिंथेटिक डेरिवेटिव होता है। और ये हमारी बॉडी के लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम सभी को इसे लेना चाहिए। और नॉर्मली, जैसा कि आज की हमारी लाइफ़स्टाइल है, आज के समय में लगभग सभी के शरीर में नेक की कमी है। अब नेक जो है, सबसे ज़्यादा वो हमारे ब्रेन पर इफ़ेक्ट दिखाता है। मैं आपको इसकी वर्किंग के बारे में आगे बताऊँगा ही, लेकिन ब्रेन के साथ-साथ ये हमारी पूरी बॉडी पर एक जादुई प्रभाव दिखाता है। दोस्तों, आपने एक मॉलिक्यूल का नाम सुना होगा, ग्लूटाथियोन, जिसे कि बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज़ लेते हैं, फ़िल्मी एक्टर लेते हैं, क्रिकेटर लेते हैं और बाकी जो भी। आपने इसके बारे में कई जगह इन्फॉर्मेशन सुनी होगी कि ये अचानक ही इंसान को, उसका कलर बहुत ज़्यादा फेयर कर देता है, उसकी एजिंग को कम कर देता है, उसमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हेल्थ बेनिफिट दिखाता है, उसकी आँखों पर, यहाँ तक कि इसकी कॉग्निटिव स्किल्स पर, यानी कि संज्ञानात्मक जो क्षमताएँ हैं, उन पर भी असर दिखाता है। तो आप हैरान होंगे कि ये जो ग्लूटाथियोन है, ये हमारी बॉडी में इसको बनाने वाला जो मॉलिक्यूल होता है, वो एल-सिस्टीन ही होता है। यानी कि अगर बॉडी में एल-सिस्टीन नहीं होगा, तो ग्लूटाथियोन के लेवल ड्रॉप होंगे। और यदि ग्लूटाथियोन के लेवल ड्रॉप होंगे, जो कि सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है, तो हमें बहुत ज़्यादा इसके दुष्प्रभाव देखने के लिए मिलेंगे। तो यही होता है नैक। ये एक बाहर से लिया जाने वाला सप्लीमेंट है जो कि एल-सिस्टीन की कमी पूरी करेगा। एल-सिस्टीन, जो कि ग्लूटाथियोन का प्रिकर्सर है, यदि हमारी बॉडी में ग्लूटाथियोन का लेवल कम होगा तो बहुत ही ज़्यादा गंभीर प्रभाव हमें देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए, अब हम इसकी साइंटिफिक जानकारी लेते हैं। देखिए दोस्तों, एसिटाइलसिस्टीन एक अमीनो एसिड है। ये कई तरह की पॉजिटिव इफेक्ट आपकी बॉडी पे शो करता है, लेकिन इसका सबसे बड़ा काम ये है कि हमारी बॉडी में ग्लूटाथियोन के लेवल को मेंटेन रखना। ग्लूटाथियोन दुनिया का सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। यदि मैं इसके बारे में आपको बात बताऊं, तो कैंसर के पेशेंट जो होते हैं, मैं एक आपको जनरल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। कैंसर के पेशेंट की आपने सुना होगा, कीमोथेरेपी होती है, रेडियोथेरेपी होती है। जब ऐसा होता है या फिर कैंसर के सेल्स बॉडी में बनते हैं और इनके उपचार जब शुरू होता है, तब आपने देखा होगा कि उनका शरीर कितना दुबला-पतला हो जाता है, पूरी तरह से सूख जाता है। क्योंकि कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी का जो प्रभाव है, वो ना केवल कैंसर की कोशिकाओं पर, बल्कि स्वस्थ कोशिकाओं पर भी पड़ता है। उनके पूरी तरह से बाल उड़ जाते हैं, सर के बाल तोड़ ही जाते हैं, साथ ही उनकी जो आईब्रो रहती है, ये भी बाल उड़ जाते हैं। तो अब आप ये सोचिए कि कैंसर का उपचार कितना खतरनाक प्रभाव दिखाता है हमारी बॉडी के स्वस्थ कोशिकाओं पर। और इस प्रभाव को रोकने के लिए हमें दिया जाता है ग्लूटाथियोन, जो कि एक बहुत ही शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है। और ये ना केवल कैंसर के उपचार की प्रक्रिया में जो हमारी बॉडी का नुकसान होता है उसे रोकता है, बल्कि हमारी स्किन का कलर भी बहुत अच्छा करता है। स्किन का कॉम्प्लेक्शन आप देखेंगे, कई फिल्मी एक्टर्स इसे यूज़ करते हैं, आपने देखा भी होगा। इसके अलावा इसकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि बाकी जो चीज़ें हैं,
यानी कि बाकी जो दवाइयाँ हम लेते हैं हमारी हेयरिंग को बेहतर करने के लिए, टिनिटस की कंडीशन को बेहतर करने के लिए, एंजाइटी को कम करने के लिए, डिप्रेशन को कम करने के लिए, एजिंग से लड़ने के लिए, यानी कि जो उम्र बढ़ने के साथ साथ प्रभाव होते हैं। इसके अलावा पार्किंसन डिसीज़, अल्जाइमर डिसीज़, लिवर में कोई गड़बड़ी है, या फिर आपकी बॉडी में ग्लूटामेट का लेवल बहुत ज़्यादा है, या फिर ऑक्सीडेंट्स, या कई बार ऐसे प्रोटीन्स जो कि बहुत ही खतरनाक होते हैं जिन्हें कि हम कॉम्प्लीमेंट एनाफाइलोटॉक्सिन कहते हैं, जिनके बारे में हमने पहले भी बात की थी। कुल मिलाकर बहुत बुरे मॉलिक्यूल जो आपकी बॉडी को, आपकी हेयरिंग को, आपकी स्किन को, आपके बालों को, आपके इंटरनल ऑर्गन्स को पूरी तरह से खराब करेंगे। उन सबसे लड़ने के लिए काम आता है ग्लूटाथियन। और ग्लूटाथियन आपकी बॉडी में तब बनेगा जब आपकी बॉडी में पर्याप्त मात्रा में एल-सिस्टीन होगा। तो ये जो NAC है यानी कि एन एसिटाइलसिस्टीन, अब हम इसके मेन बेनिफिट के बारे में जानकारी लेते हैं। और क्योंकि हम यहाँ पर सबसे ज़्यादा हेयरिंग लॉस और टिनाइटिस की बात कर रहे हैं तो स्टार्ट उसी से करते हैं। देखिए दोस्तों, अज्ञात कारणों से होने वाली हेयरिंग लॉस पर मैं पूरी एक सीरीज ला चुका हूँ। हमने कई तरह के ऐसे खतरनाक मॉलिक्यूल्स देखे हैं जो हमारी ही बॉडी द्वारा बनाए जाते हैं और हमारी हेयरिंग को नुकसान पहुंचाते हैं, हमें ही कान बजने की समस्या पैदा करते हैं। इनमें कई तरह के हानिकारक मॉलिक्यूल शामिल हैं, जिसमें कि साइटोकाइन्स है, जिसमें सी रिएक्टिव प्रोटीन्स है, जिसमें कि कई तरह के केमिकल हैं जो कि ब्रेन द्वारा बनाए जाते हैं, जैसे कि ग्लूटामेट जो कि खासकर टिनाइटिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसमें कई तरह की ऑक्सीजन से रिएक्शन करने वाली स्पीशीज शामिल है जिन्हें कि आरओएस कहा जाता है। तो जब भी इनका लेवल हमारी बॉडी में बिगड़ता है, इनका ओवर प्रोडक्शन होता है, तो इन सभी से लड़ने के लिए, इन सभी को खत्म करने के लिए एक बहुत ही शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है वो काम में लिया जाता है, जिसे कि ग्लूटाथियोन कहते हैं। यदि हम बात करें इन सभी मॉलिक्यूल्स की और इनसे पड़ने वाले हमारे बॉडी पर जो प्रभाव है, तो सबसे ज़्यादा जब ये मॉलिक्यूल हमारी बॉडी में बनेंगे तो हमारी बॉडी को तो खराब करेंगे ही, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे हमारे ब्रेन को। मतलब कुल मिलाकर ऐसे प्रोटीन्स जो कि नुकसान पहुंचा रहे हैं हमारे कोशिकाओं को, ब्रेन की। तो इनसे लड़ने के लिए हमें ग्लूटाथियोन की ज़रूरत होगी। और ग्लूटाथियोन मिलेगा हमें ना इंजेक्शन से, ना सप्लीमेंट से, ना किसी और चीज़ से। हालांकि इंजेक्शन से तो मिल सकता है, लेकिन इसकी मात्रा हमें इतनी ज़्यादा लेनी पड़ेगी जो सभी के लिए अफोर्डेबल नहीं है। तो दोस्तों, इसका सबसे अच्छा तरीका यही है कि हम कुछ ऐसी चीज़ें खाएं पिए जिससे कि हमारी बॉडी में ग्लूटाथियोन, सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट का लेवल मेंटेन रहे, खासकर ब्लड में और ब्रेन में। तो हम एक काम ये कर सकते हैं कि हम NAC के सप्लीमेंट्स ले लें जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं। NAC का सप्लीमेंट जो रहेगा वो हमारी जो केमिकल सिग्नलिंग है, चाहे वो नर्व्स में हो, ब्रेन में हो, या बाकी बॉडी के दूसरे पार्ट में, उनको बेहतर करेगा। यदि बॉडी में ऐसे मॉलिक्यूल जैसे कि मान लीजिए ग्लूटामेट, इनका लेवल बढ़ा हुआ है, तो ग्लूटाथियन इनको भी काउंटर करेगा, इनके जो लेवल है इनको रेगुलेट करेगा। जैसे टिनाइटिस की कंडीशन में तो राहत मिलेगी, साथ ही अज्ञात कारणों से होने वाले जो हेयरिंग लॉस है उसमें भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। तो मेन बेनिफिट इसका यही है, खासकर हेयरिंग लॉस और टिनाइटिस वालों को ये ज़रूर लेना चाहिए। बाकी आप अपनी दवाई ले रहे हैं उसे तो कंटिन्यू करें ही, केवल इसमें NAC और ऐड कर दें, यानी एन एसिटाइलसिस्टीन। अब दूसरा इसका बेनिफिट मैं आपको बताता हूँ, वो पड़ता है हमारी एजिंग पर। शराब पीने वाले, सिगरेट पीने वाले, बुरा खाना खाने वाले, सूरज की रोशनी में ज़्यादा रहने वाले, केमिकल में रहने वाले, धुएं में, धूल में ज़्यादा काम करने वाले, नॉर्मली ये देखा जाता है कि इस कैटेगरी के लोगों को एजिंग यानी कि उम्र बढ़ने की समस्या, या ये कहें कि उम्र बढ़ने की दर बहुत ज़्यादा होती है। एक व्यक्ति जो कि हानिकारक कंडीशन में रहता है, मान लीजिए वो 30 साल का है, तो वो नॉर्मल कंडीशन में रहने वाले अपने हम उम्र व्यक्ति की अपेक्षा बहुत अधिक बूढ़ा दिखेगा। इसका कारण ये है कि उसका जो माइटोकॉन्ड्रिया है उस पर लगातार हानिकारक केमिकल का प्रभाव बढ़ रहा है, और उसके शरीर में इन केमिकल से लड़ने के लिए या इनके प्रभाव को खत्म करने के लिए कोई खास चीज़ नहीं है। खास चीज़ की बात करूँ तो ग्लूटाथियोन ही नहीं है। तो ऐसे में यदि वो NAC लेता है, एन एसिटाइलसिस्टीन, तो अगेन ये ग्लूटाथियोन के प्रोडक्शन में हेल्प करेगा, जिससे कि इसकी बॉडी इन हानिकारक चीज़ों से लड़ने के लिए सक्षम हो पाएगी और बहुत ही पॉजिटिव प्रभाव देखे जाएंगे। एजिंग की रफ्तार कम हो जाएगी, स्किन पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा, उसका टेक्सचर बढ़ेगा, टेक्सचर स्मूथ होगा। मेलाटोनिन जिस मॉलिक्यूल के कारण स्किन को डार्क कॉम्प्लेक्शन मिलता है, मेलाटोनिन के लेवल कम होंगे और स्किन आपकी ब्राइट दिखेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल फेयर हो जाएगी या चमकने लगेगी, ऐसा नहीं है। आपकी स्किन 1 टोन या 2 टोन ब्राइट दिखेगी, स्किन का टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाएगा और कुल मिलाकर आप पहले से कहीं ज़्यादा जवान लगने लगेंगे।
तो इसका दूसरा बेनिफिट ये है। तीसरा जो इसका बेनिफिट है वो है हमारे लीवर पर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि शराब पीने वाले सबसे ज़्यादा जल्दी बूढ़े होते हैं, तो इनमें एक समस्या देखी जाती है फैटी लीवर की। तो यदि आप ग्लूटाथियोन को लेंगे, यानी कि नैक को लेंगे, तो ये लीवर में भी ग्लूटाथियोन की जो लेवल है उसको मेंटेन करेगा। साथ ही जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है उसको पावर देगा। तो इससे फैटी लीवर और शराब से होने वाली जो दूसरी चीज़ें हैं उनसे लड़ने में हेल्प होगी। इसका नेक्स्ट अगर मैं आपको बेनिफिट बताऊं, तो ऐसे लोगों पर जिनको कि अस्थमा या सीओपीडी या ब्रोंकाइटिस या कुल मिलाकर कहा जाए तो रेस्पिरेशन से संबंधित बीमारियां हैं, कुछ खतरनाक बीमारियां हैं भी हैं शामिल इसमें, जैसे कि सिस्टिक फाइब्रोसिस। तो ऐसे लोग भी जब इस सप्लीमेंट को लेते हैं तो उनमें भी बहुत अच्छे से रिजल्ट देखे गए हैं, बहुत ही अच्छे से प्रभाव देखे गए हैं। अब इसकी अगली बेनिफिट के बारे में बात करूं, तो दोस्तों ये जुड़ा हुआ है हमारे ब्रेन से, ये जुड़ा हुआ है ऐसे लोगों से जिन्हें के गंभीर दिमागी बीमारियां हैं, ऐसे लोगों से जिन्हें के भूलने की बीमारी है। कुल मिलाकर मैं ये कहूँ तो कुछ बहुत ही खतरनाक बीमारियां, पार्किंसंस हुआ, सीजोफ्रेनिया हुआ, अल्जाइमर हुआ, कॉग्निटिव स्किल्स जिनकी लगातार कम हो रही हैं। तो ऐसे लोग जब नैक का सप्लीमेंट लेते हैं तब उनकी कॉग्निटिव स्किल्स पर बहुत अच्छा असर देखा गया है। सीजोफ्रेनिक लोगों पर इसका बहुत अच्छा असर देखा गया है। पार्किंसंस की बीमारी में इसका बहुत अच्छा असर देखा गया है। अल्जाइमर में बहुत अच्छा असर देखा गया है। इस संबंध में कई शोध भी हो चुके हैं, जिसमें एक ग्रुप को यानी कि कुछ लोगों को केवल प्लासिबो दिया गया, यानी कि ऐसी दवा जिनका कोई असर नहीं है, लेकिन उनको ये भरोसा दिलाया गया है कि भाई इस दवा का असर होगा। और दूसरे कैटेगरी में लोगों को नैक का सप्लीमेंट दिया गया 600 mg दिन में 2 या 3 बार। तो अल्जाइमर, डिमेंशिया, पार्किंसन, सीजोफ्रेनिया और बाकी जो भी लोग थे, यानी कि इन बीमारियों से ग्रस्त लोग थे, जब इन्हें नैक देखा गया तो 70% लोगों के जो सिम्टम्स थे वो लोअर हुए, उनकी ओवरऑल हेल्थ में काफ़ी बेनिफिट हुआ। और जिन्हें प्लासिबो दिया गया था, यानी कि ऐसा ग्रुप जिन्हें कोई दवा नहीं दी गई थी, केवल एक फेक मेडिसिन दी गई थी, उनमें ये जो परसेंटेज रहा, यानी कि जिनकी हालत में सुधार देखा गया, ये बहुत ही कम रहा, जिसे हम ना के बराबर मान सकते हैं। तो जो दिमागी बीमारियां हैं उन पर भी नैक बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों इसका नेक्स्ट बेनिफिट है हमारी फर्टिलिटी पर। ऐसे कई कारण होते हैं, फिजिकल कारण, मेंटल कारण और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी, जिसके कारण इंसानों की, चाहे वो मेल हो या फीमेल, फर्टिलिटी कम हो जाती है, फर्टिलिटी में रिडक्शन या डिग्रेडेशन देखने के लिए मिलता है। तो ऐसे में यदि हम एन एसिटाइलसिस्टीन का सप्लीमेंट लेते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके बाद नेक्स्ट, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, स्किन हेल्थ बहुत अच्छी करता है। साथ ही गट हेल्थ, यानी कि आपके जो पेट की, आपकी आंतों की, इस पूरे एरिया की जो हेल्थ है वो बहुत अच्छी रखता है ये। लंग्स हेल्थ के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, सीओपीडी में काम करता है, सिस्टिक फाइब्रोसिस में काम करता है, एस्थमा वालों के लिए बहुत अच्छा है, म्यूकस की मात्रा को घटा देता है, और जो सांसें रहती हैं, रेस्पिरेशन या ब्रीदिंग, वो क्लियर होने लगता है इनका। और इसके अलावा अब मैं बात करूं कुछ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की, जो कि हमारी ही इम्यूनिटी के कारण होते हैं, जैसे कि मान लीजिए अर्थराइटिस हुआ, रूमेटॉइड अर्थराइटिस, ल्यूपस हुआ। इस तरह के जब रोग होते हैं तो हमारी बॉडी में बुरे केमिकल, कुल मिलाकर ऐसे केमिकल जिनका मैं बार बार साइंटिफिक नाम नहीं लूँगा, तो इन्हें हम बुरे केमिकल कह सकते हैं। बुरे केमिकल या बुरी चीज़ें, जब इनके कारण हमारी अपनी ही बॉडी बुरी चीज़ें बनाती है, जो कि हमारी ही बॉडी की हेल्दी कोशिकाओं पर आक्रमण करती है, तब यदि हम नैक या इसका सप्लीमेंट लेते हैं तो अगेन ग्लूटाथियोन के लेवल इंक्रीज होंगे। सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है, और हमें ऑटो इम्यून रोगों के कारण होने वाली जो बॉडी की खराबी है उसमें काफ़ी फ़ायदा देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों कई लोग, आपको कई ऐसे वीडियोस में मिल जाएंगे जो ये कह रहे हैं कि नैक से कैंसर हो सकता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि होता इसका उल्टा है। नेक को ये देखा गया है कि कई कंडीशन में कैंसर से प्रिवेंट करता है ये हमारी बॉडी को। तो जैसा कि मैंने अभी आपको कुछ देर पहले भी बताया था कि जब कैंसर के उपचार में कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी में जब इसके दुष्प्रभावों से लड़ने की बात आती है, तब ग्लूटाथियोन दिया जाता है। और ग्लूटाथियोन हमारी बॉडी में तब मेंटेन रहेगा जबकि हम एल-सिस्टीन का लेवल पर्याप्त रखेंगे, और एल-सिस्टीन मिलेगा हमें एन-एसिटाइलसिस्टीन, यानी कि नैक के सप्लीमेंट से। एजिंग के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ किस तरह एजिंग को रोकता है। इनफैक्ट एजिंग को कई मामलों में रिवर्स भी करता है, यानी कि बॉडी के डैमेज को रिवर्स करता है।
इन्फ्लेमेशन, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट है, सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट के प्रिकर्सर है, तो इन्फ्लेमेशन को तो रोकेगा ही और आपकी बॉडी पर सूजन को कम करेगा, आपकी नींद अच्छी करेगा, आपकी ओवरऑल हेल्थ को अच्छी रखेगा, आपको एंजाइटी से बचाएगा, आपके जो पावर लेवल है बॉडी में, स्टेमिना का लेवल है, वो भी अच्छा रखेगा। तो दोस्तों अब बात आती है कि यदि किसी को सप्लीमेंट नहीं लेना है नेक का, तो उसे एल-सिस्टीन आखिर कहाँ से मिले? तो मेनली ये आपको नॉन-वेज फूड से मिलेगा, चिकन से, मटन से, फिश से, रेड मीट से मिलेगा आपको, एग से मिलेगा। तो कुल मिलाकर ये इन्हीं चीज़ों से मिलता है। लेकिन इनमें भी इतनी मात्रा में आपका एल-सिस्टीन नहीं पाया जाता कि जो बॉडी को पूर्ति कर दे। तो इसीलिए इनका सप्लीमेंट ही लेना बेहतर रहेगा। और यदि शरीर में कमी है तो वैसे भी आपको सप्लीमेंट की तरफ जाना ही पड़ेगा। तो इसलिए बेहतर यही रहेगा कि डेयरी प्रोडक्ट या मीट वाले प्रोडक्ट का कंजप्शन ना बढ़ाते हुए हम डायरेक्ट सप्लीमेंट भी ले लें, सस्ता भी पड़ेगा, इफ़ेक्टिव भी रहेगा। अब इसके बाद बात आती है कि नेक सप्लीमेंट के साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, क्योंकि एक तो ये बॉडी में बनने वाले नेचुरल मॉलिक्यूल यानी कि एल-सिस्टीन का डेरिवेटिव है और दूसरा सप्लीमेंट है, कोई दवा नहीं। तो इसलिए आपको इसका कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। लेकिन फिर भी कुछ लोगों को पेट खराब हो सकता है, उल्टी आ सकती है, मितली आ सकती है, शरीर में कई बार कमज़ोरी लग सकती है। तो ऐसे लोगों को नेक लेते समय कुछ ध्यान रखना चाहिए। हालाँकि सिम्पटम्स भी अपने आप चले जाते हैं, लेकिन फिर भी ऐसे कुछ सिम्पटम्स या कुछ साइड इफ़ेक्ट आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। अब बात की जाए कि नेक किन्हें नहीं लेना चाहिए, तो इसमें आपको कुछ चीज़ों का बहुत ही ध्यान रखना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर लीवर का कोई गंभीर रोग है, तो आप नेक ना लें, क्योंकि फिर इसका जो मेटाबॉलाइज़ेशन है वो लीवर में ही होगा, तो इसलिए आप नेक ना लें। एक कंडीशन होती है, एक ऑटो इम्यून डिसीज़ होता है, जैसे कि एल-सिस्टीनुरिया कहते हैं या सिस्टीनुरिया कहते हैं। इसमें होता ये है फ्रेंड्स कि किडनी में स्टोन बनने लगते हैं, साथ ही ब्लैडर में भी। नॉर्मली देखा होगा आपने, जब हमें पथरी होती है या किडनी स्टोन की समस्या होती है, तो जो स्टोन रहते हैं, वो केवल किडनी तक ही सीमित रहते हैं। लेकिन सिस्टीनुरिया में ऐसा होता है कि जो स्टोन्स रहते हैं, सिस्टीन के स्टोन्स बनते हैं इसमें। स्टोन्स ना केवल किडनी में, बल्कि ब्लैडर में भी बनते हैं। तो इसलिए यदि किसी को सिस्टीनुरिया जैसी एक जेनेटिक बीमारी है, तब इसे आप ना लें। इसके अलावा यदि, जैसा कि मैंने बताया कि किसी को कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा है या पहले से ही कैंसर है, तब भी आप इसे ना लें। इसके अलावा प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग की कंडीशन में इसे डॉक्टर से बिना पूछे आप बिल्कुल भी ना लें। अब दोस्तों हम नेक की डोज़ भी देख लेते हैं कि नॉर्मली कितना नेक हमें लेना चाहिए और कितना सुरक्षित ढंग से हम ले सकते हैं। तो देखिए, इसकी जो मैक्सिमम लिमिट है, जहाँ तक देखा गया है, वो तो 2800 मिलीग्राम है। लेकिन नॉर्मली हम इसे 1200 मिलीग्राम से लेकर 1800 मिलीग्राम तक ले सकते हैं। और 1800 कब? जबकि कोई हेल्थ कंडीशन हो। नॉर्मली 600 एमजी की डोज लेनी पड़ती है दिन में 2 बार। सप्लीमेंट जो रहते हैं नेक के, वो नॉर्मली 600 एमजी की एक कैप्सूल या टैबलेट या जो भी फॉर्म है इसका, वो आपको मिलेगा। तो आप दिन में इसे 2 बार ले सकते हैं। हो सके तो खाली पेट लीजिए, सुबह खाली पेट लीजिए और उसके बाद जब शाम का खाना खा रहे हो या डिनर कर रहे हो, उससे आधे या 1 घंटे पहले आप ले लीजिए 600 एमजी की 2। तो कुल मिलाकर दिन में आपका 1200 एमजी हो जाएगा, जो कि पर्याप्त डोज़ है। और यदि ड्यूरेशन की बात करूँ, तो 90 दिनों तक आप इसे सेफली ले सकते हैं। आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट दिखाई देने लगेंगे। तो दोस्तों हमने ये जाना कि नेक क्या है, नेक किस तरह काम करता है, नेक के क्या बेनिफिट हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए, किन लोगों को नहीं लेना चाहिए और इसकी नॉर्मल डोज़ क्या है। अब ऐसे लोग जो कि टिनाइटस या हेयरिंग लॉस के कारण इसे लेना चाह रहे हैं, तो वो इसे दूसरी दवाइयों के साथ आराम से ले सकते हैं, जब तक कि आपकी दवाई में कोई और नेक का सप्लीमेंट ना हो। और हाँ दोस्तों, एक इम्पॉर्टेंट बात, यदि आप ज़रूरत से ज़्यादा नॉन-वेज का कंज़म्पशन करते हैं, हफ्ते में 3 या 4 दिन आप नॉन-वेज खाते हैं, खासकर रेड मीट खाते हैं, मटन खाते हैं आप, तब ऐसे लोग नेक का यूज़ ना करें, कुछ उनको गंभीर परिणाम हो सकते हैं। इसके अलावा नॉर्मली यदि आप हफ्ते में 2 बार या 3 बार भी नॉन-वेज खाते हैं और उसकी क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखते, तो आप नेक ले सकते हैं, ये सेफ़ रहेगा। लेकिन जो लोग ज़रूरत से ज़्यादा मटन, चिकन या रेड मीट खाते हैं, वो लोग इस सप्लीमेंट को ना लें, क्योंकि एक तो जो नॉन-वेज रहेगा उसमें आपको वैसे भी एल-सिस्टीन मिल जाएगा
और यदि आप ऊपर से इसका सप्लीमेंट भी लेते हैं तो डबल डोज हो जाएगी, जो कि आपकी लिवर पर, किडनी पर, ब्लैडर पर असर दिखा सकती है। तो ऐसे लोग इसे ना लें। तो दोस्तों, इसी जानकारी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करूंगा। यदि आपको नेक के बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे ले सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इनडेप्थ हेल्थ चैनल, जो इनडेप्थ लाइफ साइंस का सब्सिडरी चैनल है, आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यूट्यूब द्वारा हमारे कई इंपॉर्टेंट वीडियो को, जिन पर कोई इशू नहीं था, कोई गलत जानकारी नहीं दी गई थी, उनको लगातार डिलीट किया जा रहा है। और वो मैं जानता हूँ कि क्यों किया जा रहा है, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बता रहा हूँ जो कि सीधे फार्मा इंडस्ट्री को अफेक्ट कर रही हैं, उनकी अर्निंग पर इफेक्ट कर रही हैं। तो इसीलिए मास रिपोर्टिंग हो रही है। मैं आपको कुछ वीडियोस में, नेक्स्ट वीडियो में ये भी बताऊंगा कि हमारे कौन कौन से इंपॉर्टेंट वीडियो डिलीट कर दिए गए हैं, जिनमें कि ऐसा कोई इशू नहीं था, कोई ग्राफिक का यूज़ नहीं किया गया था, कोई म्यूज़िक का यूज़ नहीं किया गया था, कोई मिस इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई थी, लेकिन फिर भी उन्हें डिलीट कर दिया गया है। तो आप लोग जल्दी से जल्दी इन डेप्थ हेल्थ को सब्सक्राइब करें। चैनल की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्योंकि अब मैं आपको हेल्थ संबंधी इशू के लिए उसी चैनल पर एड्रेस करूंगा, उसी चैनल पर जानकारी दूंगा। तो आप उसे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी करें। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।